दोस्तों, रामू भाई शादी करके अपनी दुल्हन को घर लेकर जा रहे होते हैं, पर दुल्हन रो रही होती है। किसी तरह उसे चुप कराकर बैलगाड़ी पर बिठाते हैं और इशारा करते हैं तो ड्राइवर एक शीशी चढ़ा लेता है। चढ़ाने के बाद वह नशे में बैलगाड़ी में लगे रस्सी को इतनी जोर से मारता है जिससे ये दोनों तेजी से लेकर चल देते हैं और तभी अचानक बैलगाड़ी पलट जाती है और दूल्हा दुल्हन नीचे जमीन पर गिर जाते हैं और जोर जोर से रोते हुए वे लोग बैलगाड़ी का पीछा करने लगते हैं। इधर जब यह आदमी घड़े को सिर पर रखकर आराम से जा रहा होता है, तभी हरामी बैलगाड़ी वाला ले जाकर उसके पिछवाड़े पर ठोक देता है और वह जाकर सीधे तालाब में गिर जाता है। यह क्या, आपने वीडियो को अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?